We will start with next topic today, that is optics. We'll actually start with ray optics, but पहले तो आपको पता होना चाहिए optics क्या है. So it is basically the study of light in short. So study of light, yeah, the physics dealing with light is known as optics. अब optics के दो parts है. You have one which is called as ray optics. Ray optics को आप geometrical optics भी बोलते हो. And another part is wave optics. So in ray optics, we are concerned only with direction of the ray. For example, आपके पास एक ray है. It is coming and hitting incident on the surface of mirror. तो जब वो mirror पे incident होगा, it will change the direction. It will change its direction. Okay. Ray optics basically travels with the direction of waves. So we are concerned only about direction. For example, आपके पास एक wave है which is coming and incident on the surface of mirror. Mirror मतलब mirror reflect करता है, आपको पता है. तो in that case, the wave will, if it is coming from air, वो reflection के बाद वापस air में जाएगा. That is change in direction whenever light encounters a surface. So for example, आपके पास एक surface है, then you have a ray. हम इसको ray कब बोलते हैं? Only when you are talking about direction specifically. So it will be incident on this surface and it will be reflected in the same medium. So that is called as reflection. So ray optics में you will further study two things. One is reflection. Reflection मतलब basically light is going back in the same medium from which it came. Air से आएगा तो air में जाएगा, water से आएगा तो वापस water में जाएगा. And then we see refraction. Refraction of light occurs when light changes medium. जैसे for example, when light goes from air to glass. हमारे पास एक ग्लास स्लैब है एंड द लाइट इज गोइंग फ्रॉम एयर टू ग्लास. इसमें वापस दो केसेस है, एक्चुअली तीन केसेस है. सो इन दिस टॉपिक यू फर्दर विल स्टडी थ्री थिंग्स रिफ्रैक्शन में एंड आल्सो इन रिफ्लेक्शन. रिफ्लेक्शन में आप और वापस से तीन चीज देखोगे. फर्स्ट ऑफ ऑल देयर विल बी टू टाइप्स ऑफ मिरर, प्लेन मिरर एंड देन यू विल हैव स्फेरिकल मिरर्स. स्फेरिकल में यू विल हैव फर्दर टू टाइप्स ऑफ मिरर्स, कॉनकेव मिरर एंड कॉन्वेक्स मिरर. तो बिफोर वी स्टार्ट एनी टॉपिक, थोड़ा सा जनरल आपको पता होना चाहिए. तो ऑप्टिक्स इज अ स्टडी ऑफ लाइट और इन दिस केस यू हैव टू रे ऑप्टिक्स एंड वेव ऑप्टिक्स. ray optics is also called as geometrical optics. इसमें हम energy distribution की बात ही नहीं करते. ये पूरे topic में energy ये word use ही नहीं होगा. So we are only concerned about direction of the wave. तो wave जब तक आपको पता है light, it keeps on traveling in the same direction unless it changes medium. तो अगर वो air में है तो it will keep on traveling with the same speed in the same direction. तो स्पीड चेंज या डायरेक्शन चेंज कब होगा? व्हेनेवर इट एनकाउंटर्स अ मीडियम, अ सरफेस बेसिकली. तो यू हैव रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन. रिफ्लेक्शन मतलब लाइट इज कमिंग फ्रॉम एयर एंड गोइंग बैक टू एयर. सो रिफ्लेक्शन इज द चेंज इन डायरेक्शन बट इन द सेम मीडियम. रिफ्रैक्शन इज व्हेन लाइट चेंजेस द मीडियम. रिफ्लेक्शन में हम दो टाइप के मिरर्स देखते हैं, प्लेन मिरर एंड स्फेरिकल मिरर. स्फेरिकल में वापस दो टाइप आएंगे, कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स. एंड रिफ्रैक्शन में यू विल बी फर्दर लुकिंग एट फ्यू मोर थिंग्स. जैसे कि यू विल बी लुकिंग एट रिफ्रैक्शन एट सिंगल सरफेस. आपके पास एक सिंगल प्लेन सरफेस है एंड यू विल बी स्टडिंग रिफ्रैक्शन एट सिंगल सरफेस. देन यू विल हैव रिफ्रैक्शन एट टू सरफेसेस, जिसको हम बोलते हैं लेंस. And you will see one more thing which is prism. Prism ka study we do under, what happens is light comes from air, it goes into prism and again goes back to air. So wahan pe hum normally dispersion ki baat karte hain. So this is general structure.
रे ऑप्टिक्स में हमको यह सारा कवर करना है. एंड एडिशनली देर इज समथिंग एल्स दैट यू विल बी स्टडी इन दिस पर्टिकुलर चैप्टर एंड दैट इज ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स मतलब टेलीस्कोप एंड माइक्रोस्कोप, राइट. तो जनरल स्ट्रक्चर इज दिस, हमको इतना कुछ कवर करना है. एंड वेव ऑप्टिक्स में यू टॉक अबाउट एनर्जी ऑफ द वेव, एनर्जी रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द वेव, दैट पार्ट नॉर्मली वी टेक इन 12th. सो रे ऑप्टिक्स यू विल स्टडी नाउ एंड वेव ऑप्टिक्स आफ्टर 6 months और सो. तो हमारा पूरा फोकस फॉर नेक्स्ट 2 to 3 session, theory session, and additionally 2 to 3 new problem solving sessions will be only on ray optics. Good. So once you know this, इतना अगर आपको पता है, तो let us start with first part of ray optics. So we will be starting with ray optics today, and we will be looking at first part, that is plane mirror. तो याद रखना, ray optics में जब आप रिफ्लेक्शन की बात करते हो, रिफ्लेक्शन में यू हैव प्लेन और स्फेरिकल मिरर. तो इस केस में नॉर्मली वी विल बी टॉकिंग अबाउट ऑब्जेक्ट एंड इमेज. हमारे पास एक ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट कहाँ पे रखा है, उसका इमेज कहाँ पे बना है, उस इमेज का नेचर क्या है. नेचर मतलब वो इन्वर्टेड है क्या, बिकॉज समटाइम्स अगर आपके पास एक ऑब्जेक्ट है उसका इमेज उल्टा बनता है, इन्वर्टेड बनता है, राइट. नंबर टू, उस इमेज का साइज क्या है. If it is greater than size of object, if it is less than size of object, so this is what we will be talking about. So, सबसे पहले in case of any mirror, चाहे वो plane mirror हो, चाहे वो curved mirror हो, so when you talk about reflection, you talk about mirrors. तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि mirror के case में real image मतलब क्या होता है and virtual image मतलब क्या होता है. So, real image. Real image is an image formed on the same side of the object. For example, आपके घर में you have mirrors. So every day, I don't know how many times you look into this mirror. हाँ, पता नहीं कितने बार, कैसे दिख रहे हैं, I don't know. So in any case, so you are standing right in front of mirror. Have you ever thought कि जो image आप देख रहे हो वो कौन से टाइप का इमेज है, कौन से टाइप का मतलब वो मिरर के बाहर बना या मिरर के अंदर बना. तो देयर आर टू केसेस. एक ये ऑब्जेक्ट है, तो आई कॉल दिस एज ऑब्जेक्ट. तो केस नंबर वन, जिस साइड पे ऑब्जेक्ट है उसी साइड पे इमेज बना, अगर उसको बोलते हो व्हाट डू यू कॉल दिस. नहीं, रिफ्लेक्शन नहीं, रियल इमेज और वर्चुअल इमेज, व्हाट डू यू कॉल दिस. रियल इमेज. सो इफ द इमेज इज फॉर्म्ड ऑन द सेम साइड ऑफ द ऑब्जेक्ट, देन the image formed is called as real image. So if the image is formed on the same side as that of object, is known as real image or virtual image. Kya hoga if the image is formed on the other side, matlab it is formed inside the mirror basically, then the image is called as said to be as virtual image. So this is the basic difference, real image and virtual image. To yaad rakhna, bahut basic hai. Aur ye yaad rakhna, we are strictly talking about mirror. Mirror matlab reflection. और इन केस ऑफ लेंस जब होगा रिफ्रैक्शन, तो रिफ्रैक्शन के केस में इफ द इमेज इज फॉर्म्ड ऑन द अदर साइड, ऑब्जेक्ट एक साइड पे, इमेज दूसरे साइड पे, उसको बोलते हैं रियल. यहां पे उल्टा है. ओके, सो वर्चुअल इमेज इफ द इमेज इज फॉर्म्ड ऑन द अदर साइड या फिर अपोजिट साइड, ऑन द अदर साइड, then it is said to be virtual image. और ये basic चीजें आपको पता होने चाहिए, because if you know this basic things, so there will be few questions which we will be solving orally. Question देखेंगे, parameters क्या क्या involved है देखेंगे, and done.
और पता होना चाहिए रियल इमेज मतलब क्या और वर्चुअल इमेज क्या. सो वी विल मेक अ टेबल फॉर दैट. एनीवेज तो इतना पता होना चाहिए. देन यू शुड नो व्हाट इज इरेक्ट. फॉर एग्जांपल ये मिरर था. हमारे पास जो ऑब्जेक्ट है वी आर कीपिंग इट लाइक दिस राइट. और ये जो लाइन मैंने ड्रॉ किया है व्हाइट हॉरिजॉन्टल लाइन, इसको हम बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस. तो बाद में वापस से एक बार इंट्रोड्यूस होगा. अगर आपके पास ऑब्जेक्ट प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर है और इमेज भी अगर प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर बना तो इसको बोलते हैं इरेक्ट राइट. अगर इमेज प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बना इसको बोलते हैं इनवर्टेड राइट. तो पूरे रे ऑप्टिक्स में रिफ्लेक्शन के केस में मिरर के केस में हमारा टास्क यही रहेगा कि ऑब्जेक्ट कहाँ पे है, इमेज कहाँ बना, मतलब इमेज डिस्टेंस, इमेज का नेचर क्या है, इमेज का नेचर मतलब इमेज रियल है क्या, सेम साइड पे बना क्या या फिर अदर साइड पे, उसके बाद ये इरेक्ट है कि इन्वर्टेड है, उसके बाद ये मैग्निफाइड है या डिमिनिश्ड है. सो दिस इज व्हाट आवर टारगेट विल बी. तो विदाउट पुटिंग अ लॉट ऑफ टाइम विल डायरेक्टली स्टार्ट विथ प्लेन मिरर नाउ. तो फर्स्ट ऑफ ऑल फर्स्ट टाइप ऑफ मिरर इज प्लेन मिरर. तो इन केस ऑफ प्लेन मिरर वी हैव अगेन द सेम क्वेश्चन कि हमारे पास एक प्लेन मिरर है एंड वी हैव अ ऑब्जेक्ट, वी हैव एन ऑब्जेक्ट. तो दिस इज ऑब्जेक्ट. द क्वेश्चन इज विच टाइप ऑफ इमेज विल बी फॉर्म्ड. वर्चुअल. इन केस ऑफ प्लेन मिरर इमेज इज ऑलवेज फॉर्म ऑन द अदर साइड. इसका मतलब व्हेन यू स्टैंड इन फ्रंट ऑफ मिरर एंड यू सी योरसेल्फ, The image is formed inside. वो मिरर के अंदर बनता है. तो इस केस में हमेशा इमेज बनेगा वर्चुअल. देन इरेक्ट. वेरी गुड. देन इट इज इरेक्ट. इरेक्ट इमेज. सो बेसिकली वॉट यू विल सी इज समथिंग लाइक दिस राइट. इरेक्ट. देन सेम साइज. देर इज नो मैग्निफिकेशन. इट इज ऑफ द सेम साइज. तो सेम साइज. जितना साइज ऑब्जेक्ट का होगा उतना ही साइज इमेज का होगा. यस इट इज सेम साइज. तो आप कभी कभी कोई म्यूजियम में जाते हो या फन पार्क में जाते हो, वहां पे आपका इमेज आपसे बड़ा या छोटा दिखता है. दे आर नॉट प्लेन मिरर्स, दे आर स्फेरिकल मिरर्स राइट. तो यू माइट हैव एक्सपीरियंस्ड कि देयर आर सम मिरर्स जो आपका हाइट छोटा बताते हैं, कोई बड़ा बताते हैं, कोई आपको मोटा दिखाते हैं, कोई आपको पतला दिखाते हैं. दोज आर नॉट प्लेन मिरर्स. वो स्फेरिकल के कैटेगरी में आएगा राइट. देन वन मोर थिंग. इट विल बी लैटरली इनवर्टेड. व्हाट डू आई मीन बाय लैटरली इनवर्टेड. मान लो यू आर स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ मिरर और आप ऑफकोर्स आपका फेस देखोगे राइट. तो इमेज ऐसा तो बनता नहीं है राइट. यू स्टैंड इन फ्रंट ऑफ मिरर एंड यू सी योर बैक. ऐसा होता है क्या? नहीं. तो ऐसा नहीं होता है. तो इसका मतलब यू सी योर फेस. यहाँ पे इन्वर्जन तो हुआ लेकिन ये लैटरल इन्वर्जन हुआ, फ्लिप. देयर आर टू टाइप्स ऑफ इन्वर्जन्स. एक तो सीधा इमेज बनेगा, मतलब इमेज बनेगा नीचे की तरफ, प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे उल्टा. एक होता है लैटरल इन्वर्जन. वी आर एक्सपेक्टिंग आर फेस इज टुवर्ड्स मिरर और हम जब मिरर में देखेंगे तो हमको पीछे का साइड देखना चाहिए. दिखता है क्या पीछे का साइड? नहीं. मतलब क्या हुआ? फ्लिप हुआ. इसको बोलते हो लैटरल इन्वर्जन. सो द इमेज फॉर्म्ड इज लैटरली इन्वर्टेड. इट इज इन्वर्टेड बट लैटरली इन्वर्टेड. लैटरली इन्वर्टेड. देन डिस्टेंस. सेम डिस्टेंस. जितना डिस्टेंस ऑब्जेक्ट का होगा उतना ही डिस्टेंस इमेज का होगा. तो ये डिस्टेंस जो होता है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हम डिनोट करते हैं यू से, और जो इमेज डिस्टेंस है हम डिनोट करते हैं वी से. तो यहाँ पे u इक्वल टू वी. इमेज डिस्टेंस एंड ऑब्जेक्ट डिस्टेंस आर सेम. सो दीज आर द फ्यू प्रॉपर्टीज ऑफ अ प्लेन मिरर. तो याद रखना प्लेन मिरर में व्हाट हैपेंस इज यू ऑलवेज हैव वर्चुअल, यू ऑलवेज हैव इरेक्ट, यू हैव इमेज ऑफ द सेम साइज, यू हैव लैटरली इन्वर्टेड इमेज. द साइज, सॉरी, द डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट एंड द डिस्टेंस ऑफ इमेज आर सेम. देन अगर हमारे पास दो प्लेन मिरर है और हमने दो प्लेन मिरर को कुछ एक एंगल पर रख दिया. आई हैव दिस मिरर नंबर वन, आई हैव मिरर नंबर टू. तो आई हैव टू मिरर्स, टू प्लेन मिरर्स, एंड वी आर कीपिंग दिस टू प्लेन मिरर्स एट
at some angle theta. और if you have इसके बीच में एक अगर ऑब्जेक्ट है तो होगा क्या, इस ऑब्जेक्ट का पहला इमेज ये मिरर बनाएगा, मिरर नंबर वन, क्योंकि दिस ऑब्जेक्ट द रेस फ्रॉम ऑब्जेक्ट विल गो हियर एंड विल गेट रिफ्लेक्टेड बैक. तो मिरर टू को ऐसा लगेगा कि दैट द रेज आर कमिंग फ्रॉम मिरर वन, राइट. फिर वापस से यहां पे मल्टीपल रिफ्लेक्शन होते रहते हैं. सो व्हेन यू हैव टू इंक्लाइंड मिरर्स, एक सिंगल ऑब्जेक्ट के मल्टीपल इमेजेस बनेंगे. सो इफ यू हैव टू मिरर्स इंक्लाइंड टू ईच अदर एट सम एंगल, यू विल गेट मोर देन वन इमेज. ये भी आपने एक्सपीरियंस किया है. You have seen this. Yes. You, if you have went to some amusement park, वहाँ पे एक रूम होता है जिसमें बहुत सारे मिरर्स होते हैं, right? And then you see multiple images of yourself or your friend, and then you try to catch कौन सा असली वाला है, right? तो जब दो inclined plane mirror के बीच में object होगा तो number of images will be formed. क्यों? क्योंकि पहला, see what is happening? पहला मिरर एक इमेज बनाएगा, वो इमेज सेकंड मिरर के लिए वर्चुअल ऑब्जेक्ट होगा, सेकंड मिरर उस वर्चुअल ऑब्जेक्ट का इमेज बनाएगा, वो पहले मिरर के लिए वापस से वर्चुअल ऑब्जेक्ट होगा. सो देयर विल बी मल्टीपल रिफ्लेक्शंस, एंड ड्यू टू मल्टीपल रिफ्लेक्शंस नंबर ऑफ इमेजेस विल बी फॉर्म्ड. तो क्वेश्चन ये आता है अब, हाउ मेनी इमेजेस आर फॉर्म्ड. तो नंबर ऑफ इमेजेस फॉर्म्ड बाय two plane mirrors inclined at some angle theta. So two plane inclined mirrors. तो इसके लिए बहुत सिंपल सा एक हम लोग काइंड ऑफ ट्री डायग्राम बना लेंगे. बहुत सिंपल है. सबसे पहले यू नीड टू चेक व्हाट इज 360 बाय थीटा, क्योंकि दो मिरर्स है, दोनों में कुछ एंगल है, दैट एंगल इज थीटा. तो सबसे पहले एक काम करना, यू फाइंड आउट व्हाट इज 360 बाय थीटा. इसको एक नाम दे देते हैं, लेट अस से n. तो अगर ये n व्हिच इज 360 अपॉन थीटा, अगर ये इवन हुआ तो नंबर ऑफ इमेजेस फॉर्म्ड इज डायरेक्टली n माइनस 1, राइट. तो नंबर ऑफ इमेजेस n, इसमें दो केस, इसमें एक केस है स्मॉल n व्हिच इज 360 बाय थीटा. अगर ये 360 बाय थीटा इवन हुआ तो व्हाट आई एम डूइंग इज फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल बी फाइंडिंग आउट, हम सबसे पहले फाइंड कर लेंगे व्हाट इज 360 बाय थीटा. अगर 360 बाय थीटा इवन हुआ तो नंबर ऑफ इमेजेस इज n माइनस 1. एग्जांपल, अगर ये 60 डिग्री ले लिया हमने तो 360 बाय 60 इज 6, तो स्मॉल n कितना आया 6, तो नंबर ऑफ इमेज कितने बनेंगे 6 माइनस 1, 5 इमेजेस विल बी फॉर्म, राइट. अब अगर ये ऑड हुआ, इफ दिस इज ऑड, सो यू कैन हैव मेनी एग्जांपल्स ऑफ दिस आल्सो ऑड. 360 बाय 120, अगर थीटा इज 120, मतलब एक मिरर ऐसा है दूसरा ऐसा है, यू हैव 120 angle between them, so that is odd. So in case of odd, again two cases. So in case of odd, you have two more cases here. आपको check करना पड़ेगा कि object जो है वो symmetrically placed है या फिर asymmetrically placed है. What do you mean by symmetrically placed? Symmetrical placing मतलब एंगल बाइसेक्टर पे है क्या. फॉर एग्जाम्पल दिस थीटा इज समथिंग, 360 बाय थीटा इज ऑड. अगर आपको ऑड मिला तो आपको चेक करना पड़ेगा जो ऑब्जेक्ट है आपका, ऑब्जेक्ट सिमेट्रिकली प्लेस्ड है क्या, इफ द ऑब्जेक्ट इज ऑन एंगल बाइसेक्टर. क्योंकि एंगल बाइसेक्टर क्या करता है, एग्जैक्टली दो इक्वल एंगल्स में डिवाइड करेगा, राइट. तो नंबर वन, यू विल हैव टू चेक if the object is placed on the angle bisector, and if it is placed on angle bisector, in that case symmetrical placing agar hoga, matlab object
ऑब्जेक्ट ऑन एंगल बाय सेक्टर. तो इस केस में यू विल हैव नंबर ऑफ इमेजेस एज अगेन एन माइनस वन. अब इफ इट इज असिमेट्रिकली प्लेस्ड, मतलब ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट इज ऑफ द एंगल बाय सेक्टर, मतलब द ऑब्जेक्ट इज नॉट ऑन द एंगल बाय सेक्टर, ये एंगल बाय सेक्टर था और ऑब्जेक्ट इज समवेयर ओवर हियर. तो इन दिस केस नंबर ऑफ इमेजेस सो फॉर्म्ड इज जस्ट एन. तो डायरेक्टली कैपिटल एन इक्वल टू स्मॉल एन, दिस इज वॉट यू विल गेट. तो बहुत सिंपल है. इन केस ऑफ टू प्लेन मिरर्स, और प्लेन मिरर में एज आई टोल्ड यू, प्लेन मिरर में हमेशा इरेक्ट, वर्चुअल, सेम साइज, उसके बाद लैटरली इनवर्टेड, ऐसे ही इमेजेस बनते हैं. सो वी आर नॉट वरीड अबाउट मैग्निफिकेशन हियर. इमेज का साइज ऑब्जेक्ट से बड़ा है कि छोटा है, वी डोंट केयर, क्योंकि प्लेन मिरर में बनता ही सेम साइज है. तो यहाँ पे क्वेश्चन ये आता है कि इफ यू हैव टू प्लेन मिरर्स विच आर एट सम एंगल थीटा टू ईच अदर, तो नंबर ऑफ इमेजेस कितना बनेंगे. तो सबसे पहला काम आपको करना है, आपको एंगल दिया होगा एंड देन यू आर सपोज टू फाइंड आउट व्हाट इज 360 बाय थीटा. 360 को थीटा से डिवाइड कर दो, आपको एक नंबर मिल जाएगा, उसको स्मॉल एन बोल देंगे. तो यू कॉल इट एज स्मॉल एन, राइट. तो 360 बाय थीटा, इफ दिस इज इवन, इफ दिस इज इवन, नंबर ऑफ इमेजेस इज एन माइनस वन. इफ इट इज ऑड, फिर आपको चेक करना पड़ेगा इफ द ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड ऑन द एंगल बाय सेक्टर, मतलब सिमेट्रिकली प्लेस्ड है क्या. इफ यस, तो नंबर ऑफ इमेजेस इज अगेन द सेम, एन माइनस वन. If no, then you have small n equal to capital N. So this is how you need to check. For example, अगर angle मेरे पास 120 degree है, तो 360 by 120, 3. If the object is placed on the angle bisector, then I have two images. If it is placed off the angle bisector, I have three images, right? और एक केस रह गया. एक केस है if n is not integer at all. हम तो यहाँ पे बात कर रहे हैं इवन और ऑड की. इवन या ऑड इंटीजर होता है, अगर फ्रैक्शन आया तो क्या. सो इफ यू हैव एन एज फ्रैक्शनल वैल्यू, फॉर एग्जांपल आपको एन मिल गया 7.61, तो इन दिस केस यू ओनली टेक द इंटीजर पार्ट, राइट. एग्जांपल ले सकते हो, यू कैन टेक एनी एग्जांपल इफ यू वांट. हाँ ले लो, इसमें क्या करोगे, थीटा इक्वल टू 100 डाल दो, तो 360 बाय 100 इज 3.6. So three images are formed. So if you take theta is 100 here, so 360 by 100 is 3.6. So three images are formed. So jab aapko integer nahi milega, so in that case you just have to take the integral value from that number. That will be the number of images formed. Good. So that's all you need to know about plane mirror. Aapko plane mirror ka itna hi pata hona chahiye. Then we have spherical mirrors. Before we talk about spherical mirrors, there are few basic definitions that you need to know. Spherical, naam mein hi spherical hai. Spherical kyun? Kyunki isko ek sphere mein se kaat ke banaya gaya hai. So what you have is, you have basically a sphere. Let me take a sphere here. Ek sphere hai. इस स्फीयर में से यू कट अ पार्ट, सो एनीवेज आई विल नॉट टेक दिस अप. सो ऐसा करता हूं, एक स्फीयर है और इस स्फीयर में से आप एक पार्ट को कट कर लोगे, राइट. तो व्हाट इज लेफ्ट इज पार्ट ऑफ अ स्फीयर. गुड. या तो ऐसा करो, देयर आर टू वेज ऑफ कटिंग इट डाउन. देखो, यू कैन कट इट लाइक दिस आल्सो, राइट. या तो ऐसा काट लो या फिर दूसरा साइड कट करोगे तो यू विल हैव समथिंग लाइक दिस. तो यू विल हैव टू टाइप्स ऑफ स्फेरिकल मिरर्स. ओके, इसको बोलते हो आप कॉन्वेक्स, इसको बोलते हो कॉनकेव. वेल बाय द वे, कॉन्वेक्स या कॉनकेव दोनों डिपेंड करता है पॉइंट ऑफ रेफरेंस पे, कहां से देख रहे हो. इफ आई एम लुकिंग फ्रॉम दिस पॉइंट, तो ये जो बल्ज है इट इज बल्जिंग इनवर्ड्स, तो इसको आप बोलते हो कॉनकेव. लेकिन इसी सरफेस को यहां से देखोगे तो बोलोगे कॉनवेक्स.
तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हमको हमारा पॉइंट ऑफ रेफरेंस पहले फिक्स करना पड़ेगा। यू ऑलवेज हैव टू फिक्स योर पॉइंट ऑफ रेफरेंस। कहाँ से देख रहे हैं? मैंने बोल दिया वी हैव अ कॉनकेव मिरर, फिर आप, मैं बोलूंगा ये कॉनकेव है, आप बोलोगे वो कॉनकेव है, बिकॉज मे बी यू आर लुकिंग फ्रॉम हियर। यू से अकॉर्डिंग टू मी दिस इज कॉनकेव एंड आई एम स्टैंडिंग ऑन द अदर साइड, आई से नो दिस इज कॉन्वेक्स। तो पॉइंट ऑफ रेफरेंस सबसे पहले डिसाइड करो, और जिस पॉइंट से देख रहे हो, नॉर्मली वी विल कीप आवर पॉइंट ऑफ रेफरेंस टू द लेफ्ट। तो ये हो गया कॉनकेव और ये हो गया कॉन्वेक्स। अब जिस स्पीयर से आपने इसको बनाया था, यू मेड दिस फ्रॉम सम पार्ट ऑफ अ स्पीयर, उस स्पीयर का कुछ सेंटर होगा, राइट? करेक्ट। तो इसको कट करने के बाद सेंटर तो स्टिल इज देयर, तो इसको बोलते हो सेंटर ऑफ कर्वेचर, नॉट सेंटर ऑफ स्पीयर एनी मोर, क्योंकि स्पीयर अभी है नहीं, तो वी विल कॉल इट एज सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो ये जो सी पॉइंट है, दिस इज कॉल्ड एज सेंटर ऑफ कर्वेचर, सेंटर ऑफ कर्वेचर ऑफ द स्पेरिकल मिरर फ्रॉम विच द मिरर इज मेड, राइट? सेंटर ऑफ कर्वेचर ऑफ द स्पीयर बिकम्स द सेंटर, मतलब सेंटर ऑफ द स्पीयर बिकम्स सेंटर ऑफ कर्वेचर ऑफ द मिरर। सिमिलरली इसका भी सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा सी, राइट? कर्वेचर क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि अभी स्पीयर तो नहीं है, क्या बचा? कर्व सरफेस। तो उस कर्व सरफेस का जो सेंटर है उसको बोलते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर। गुड। देन और एक चीज है, अगर पूरा का पूरा स्पीयर होता होता तो इसका ज्योमेट्रिकल सेंटर और इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर इज एट द सेम पॉइंट, लेकिन आपने स्पीयर में से एक पार्ट को कट किया है, तो जितना पार्ट बचा है उसका जो सेंटर होगा उसको बोलते हैं पोल ऑफ मिरर। तो ये जो पार्ट बचा है इसका जो ज्योमेट्रिकल सेंटर है दैट इज कॉल्ड एज पोल। सो द ज्योमेट्रिकल ज्योमेट्रिकल सेंटर ऑफ द मिरर इज कॉल्ड एज पोल। तो यहां भी इसका पोल। देन अ लाइन पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड पोल इज नोन एज प्रिंसिपल एक्सिस। तो इसमें से जो स्ट्रेट लाइन पास होगा दैट विल बी कॉल्ड एज प्रिंसिपल एक्सिस। ये दोनों का प्रिंसिपल एक्सिस। गुड। यू नीड टू फॉलो ईच एंड एवरी स्टेप, क्योंकि हमको ऑप्टिक्स के लिए साइन कन्वेंशंस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, तो साइन कन्वेंशंस दे ऑल डिपेंड ऑन दिस। तो बेसिक बेसिक डेफिनेशन एकदम बेसिक, और याद रखना व्हेन यू टॉक अबाउट स्फेरिकल मिरर एंड इन दैट यू टॉक अबाउट कॉनकेव मिरर, तो कॉनकेव मिरर को आप बाहर से पॉलिश करते हो और आप अंदर का सरफेस यूज करते हो फॉर रिफ्लेक्शन, और कॉन्वेक्स के केस में आप अंदर से पॉलिश करते हो और बाहर का बल्ज आप यूज करते हो फॉर रिफ्लेक्शन, राइट? गुड। तो यू शुड नो सेंटर ऑफ कर्वेचर, यू शुड नो व्हाट इज पोल, यू शुड नो व्हाट इज प्रिंसिपल एक्सिस। सो दिस इज प्रिंसिपल एक्सिस, अ लाइन पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड पोल ऑफ द मिरर इज कॉल्ड एज प्रिंसिपल एक्सिस। अब टू डिफाइन फोकस, फोकस ऑफ मिरर या फिर फोकल पॉइंट, बेसिकली फोकल पॉइंट डिफाइन करने के लिए सबसे पहला काम आप करते हो ऑब्जेक्ट को रखते हो इंफिनिटी पे, राइट? अब ऑब्जेक्ट को इंफिनिटी पे जब रखोगे तो यू शुड नो बेसिक्स, व्हेन एनी ऑब्जेक्ट इज एट इंफिनिटी द रेज कमिंग फ्रॉम दैट ऑब्जेक्ट आर ऑलवेज पैरेलल टू ईच अदर एंड देयर आल्सो इट डिपेंड्स दे कैन आल्सो बी पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, दे मे नॉट बी पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। लेकिन हम फोकल पॉइंट डिफाइन करने के लिए वी टेक दिस रेज कमिंग फ्रॉम ऑब्जेक्ट एट इंफिनिटी दे आर पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस। तो यू हैव रेज कमिंग फ्रॉम ऑब्जेक्ट एट इंफिनिटी, सो रेज कमिंग फ्रॉम ऑब्जेक्ट एट इंफिनिटी आफ्टर रिफ्लेक्शन, ये रेज कहां से आ रहे हैं? इंफिनिटी से। ऑब्जेक्ट इज एट इंफिनिटी, रिफ्लेक्शन होने के बाद क्या होगा? दे विल कॉन्वर्ज, रिमेंबर दिस वर्ड कॉन्वर्ज, दे विल कॉन्वर्ज एट अ पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस, क्योंकि रिफ्लेक्शन आप इनर सरफेस से ले रहे हो, तो रिफ्लेक्शन के बाद दिस रेज विल कॉन्वर्ज
इसलिए इसको बोलते हैं कॉन्वर्जिंग सिस्टम। तो ये है कॉन्वर्जिंग मिरर। तो हर बार आपको बोलेंगे नहीं कि यू हैव कॉनकेव मिरर, दे विल टेल यू यू हैव कॉन्वर्जिंग मिरर, मतलब यू आर सपोज टू अंडरस्टैंड दे आर गिविंग यू कॉनकेव। कभी कभी तो ऐसे बोलते हैं कॉन्वर्जिंग रिफ्लेक्टिंग सिस्टम, मतलब कॉनकेव मिरर, क्योंकि रिफ्लेक्ट रिफ्लेक्ट कौन करता है, मिरर। कॉन्वर्स कौन करता है, कॉनकेव मिरर। तो कॉन्वर्जिंग रिफ्लेक्टिंग सिस्टम मतलब कॉनकेव मिरर। ये जो पॉइंट है, दिस पॉइंट इज कॉल्ड एज फोकस, फोकल पॉइंट। सो डिफाइन कैसे करोगे, सिंपल, द पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस एट विच द रेज कमिंग फ्रॉम इंफिनिटी कॉन्वर्ज आफ्टर रिफ्लेक्शन, कॉन्वर्ज, राइट, दैट पॉइंट इज कॉल्ड एज फोकल पॉइंट, नॉट फोकस, फोकल पॉइंट, ठीक है, फोकस भी बोलते हो, प्रॉब्लम नहीं, कॉल्ड एज फोकस, राइट। तो दिस इज फोकस, एंड ये कैपिटल एफ से नोट किया है, व्हाई, बिकॉज़ व्हेन द डिस्टेंसेस विल बी इन्वॉल्वड देन इन दैट केस स्मॉल एफ विल बी यूज्ड। अब इन दिस केस, इन केस ऑफ कॉन्वेक्स मिरर, वॉट विल हैपन इज, यहां पे क्योंकि आप बाहर के बल्ब से रिफ्लेक्शन ले रहे हो, तो द रेज आफ्टर रिफ्लेक्शन विल गो अवे, दे विल नॉट कॉन्वर्ज बट दे विल डाइवर्ज। बट वॉट विल हैपन इज, ये हो तो रहा है डाइवर्ज, रिफ्लेक्शन के बाद द रेज आर डाइवर्जिंग, बट इट अपियर्स टू अस एज, हमको ऐसा दिखता है दैट द रेज आर कमिंग फ्रॉम समवेयर इन बिटवीन इन साइड द मिरर। तो रेज अपियर टू बी कमिंग फ्रॉम अ पॉइंट इन साइड द मिरर। तो इन दिस केस ये जो पॉइंट है फ्रॉम विच द रेज अपियर टू बी कमिंग इज कॉल्ड एज फोकस। तो बेसिक डिफरेंस दोनों डेफिनेशन में यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट इन केस ऑफ कॉनकेव मिरर कैसे डिफाइन करोगे। कॉनकेव मिरर में आप बोलोगे द रेज कमिंग फ्रॉम ऑब्जेक्ट एट इंफिनिटी दे कॉन्वर्ज एट अ पॉइंट आफ्टर रिफ्लेक्शन, दिस पॉइंट इज कॉल्ड एज फोकस और फोकल पॉइंट। ओके, इन केस ऑफ कॉन्वेक्स मिरर द रेज कमिंग फ्रॉम ऑब्जेक्ट एट इंफिनिटी डाइवर्ज, दिस डाइवर्जिंग रेज अपियर टू बी कमिंग फ्रॉम अ पॉइंट इन साइड द मिरर, दिस पॉइंट इज कॉल्ड एज फोकस। गुड, तो अगर इतना पता है तो देन वी कैन टॉक अबाउट साइन कन्वेंशन एंड डिस्टेंसेस इन्वॉल्व। सबसे पहले अब डिस्टेंस की जब बात होगी तो डिस्टेंसेस यू हैव टू गो थ्रू साइन कन्वेंशन फर्स्ट। तो साइन कन्वेंशन बेसिकली there are some rules that you need to follow. Why? Simple. मैंने क्या बोला कि हमारा reference point हमेशा कहाँ होगा, left side में, right? इसका मतलब object आप हमेशा कहाँ रखोगे, left side में, right में नहीं, left में। Maybe some example in JEE NEET they can give you on the other side, right? But normally what we do is we keep object on the left side. अब बुक टू बुक डेफिनेशन वेरी करेगा, बट नंबर वन, पॉइंट नंबर वन, ऑल द डिस्टेंसेस आर मेजर्ड फ्रॉम पोल। तो ऑल द डिस्टेंसेस आर मेजर्ड फ्रॉम द पोल, ये पहला कन्वेंशन है और ये याद रखना, इट इज इंपॉर्टेंट, ऑल द डिस्टेंसेस आर मेजर्ड फ्रॉम द पोल ऑफ द मिरर। फिर चाहे वो मिरर कॉनकेव हो या कॉन्वेक्स हो, और मेजर फ्रॉम द पोल। नंबर टू, अब ये जो नंबर टू कन्वेंशन है ये बुक टू बुक लैंग्वेज वेरी करता है। सम बुक्स विल से द डिस्टेंसेस मेजर्ड इन द डायरेक्शन ऑफ रे ट्रैवल आर टेकन टू बी पॉजिटिव, द डिस्टेंसेस मेजर्ड अपोजिट टू द डायरेक्शन ऑफ रे ट्रैवल आर टेकन टू बी नेगेटिव। Given that object is always kept to the left, मतलब in short वो आपको बोल रहे हैं अगर object left में है तो rays कहाँ से कहाँ जाएंगे, left to right, तो distance is measured from left to right,
आर पॉजिटिव एंड डिस्टेंस मेजर फ्रॉम राइट टू लेफ्ट आर नेगेटिव. हम इसको ऐसा नहीं समझने वाले बिकॉज इट क्रिएट्स अ लॉट ऑफ मेस. एक सिंपल सा व्हाट विल डू इज अ वेरी सिंपल थिंग. हम बोलेंगे ये जो पोल है ना इसको मान लो ओरिजिन. तो इमेजिन दिस पोल टू बी ओरिजिन ऑफ द कोऑर्डिनेट सिस्टम. तो ये जो पोल है ये एग्जैक्टली आ गया जीरो जीरो पे. अभी आप मुझे बताओ ऑल द डिस्टेंसेज मेजर्ड टू द राइट ऑफ पोल आर टू द लेफ्ट ऑफ पोल आर नेगेटिव. अबो पोल बिलो पोल हो गया. दिस आर साइन कन्वेंशंस राइट. तो लैंग्वेजेस डू वेरी. सम बुक्स विल से ऑल द डिस्टेंसेज मेजर्ड इन द डायरेक्शन ऑफ रे ट्रैवल आर पॉजिटिव. ऑल द डिस्टेंसेज मेजर्ड इन द डायरेक्शन अपोजिट टू दैट ऑफ रे ट्रैवल आर नेगेटिव. वी विल से ऐसा कुछ नहीं करेंगे. वी विल कीप द पोल एट द ओरिजिन. All the distances to the right of pole becomes positive, to the left of pole becomes negative, above pole becomes positive, below pole becomes negative. This is what we will be doing. So now, तो एक मैं लिखने नहीं वाला. It is just to tell you. You have all the data, theory, books, and so on and so forth. So sirf, just to remember, all the distances are measured from pole. Distances to the right of pole are negative. To the left of pole are negative. Above pole, negative. Below pole, negative. Done. So अब, you see. Now you want to define some distances. For example, distance of center from the pole is radius of curvature. And radius of curvature for a concave mirror will be negative because it's to the left. And distance from pole to center of curvature is radius of curvature. In case of convex will be positive. Correct? Number two, the distance between pole and focus is called as focal length, small f. And this focal length will be negative for concave. And the distance between pole and focus is focal length. For convex, it will be positive. Clear? Yahan tak clear? Object in any case, chahe wo concave mirror ho, chahe wo convex mirror ho, object aap kahan rakh rahe ho? To the left. So object distance will always be negative. Good. So object distance denoted by u will always be negative. Image distance will be denoted by v. Par depend karega image real hai ki virtual hai. Agar real image hai to wo object ke same side mein banta hai, matlab us case mein v negative aayega. Agar virtual hai to v positive aayega. To wo abhi case to case will depend. So we'll now start making a table. हम दोनों केसेस देखेंगे. वी विल सी बोथ ऑफ देम. सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट अस गो थ्रू साइन कन्वेंशन टेबल. बहुत सिंपल है टेबल फॉर इमेज फॉर्मेशन एंड साइन कन्वेंशन. तो व्हाट आई विल डू इज विल नीड थ्री कॉलम्स हियर बिकॉज देयर आर थ्री केसेस. एक तो है कॉनकेव मिरर. और कॉनकेव मिरर में यू नो डू यू नो कॉनकेव मिरर में बोथ टाइप ऑफ इमेजेस आर फॉर्म्ड रियल एज वेल एज वर्चुअल. ओके यू डोंट नो. तो पहले हम इमेज फॉर्मेशन देख लेते हैं. And then we will draw sign convention table. So what do we need is, you need to know where the object is kept. You need to know where the image is formed. So location of object, location of image. Then nature. Okay. Then what else you may need is magnification. Magnification, pata hai aapko what is magnification? Magnification is what is the size of image with respect to object and then nature. This is what I will be needing here. So table bana lete hain quickly and diagram main draw nahi karunga ab because we already have drawn a diagram. I will show it right there. So we will not be drawing any diagram. So aisa hai. What I will be needing is this. Okay. Then sufficient number of columns with one more. Good. Then we'll start with location of object. Object कहाँ पे रखा है. और definitely मैं पहले concave mirror की बात कर रहा हूं. So remember we are first talking about converging reflecting systems. मतलब कौन सा mirror? Concave. Okay. Location of object and then location of image.
then you need to tell what is magnification. मतलब ऑब्जेक्ट का साइज बड़ा कि इमेज का साइज बड़ा, तो मैग्निफिकेशन एंड देन नेचर ऑफ इमेज, वेदर इट इज रियल और वर्चुअल, वेदर इट इज इनवर्टेड और इरेक्ट, राइट। तो नंबर वन, फर्स्ट नंबर, यू ऑलवेज स्टार्ट विथ कीपिंग ऑब्जेक्ट एट इंफिनिटी। क्यों? क्योंकि फिर फोकस कैसे डिफाइन करोगे, तो फोकस डिफाइन करना था, इसके लिए यू ऑलवेज स्टार्ट विथ कीपिंग ऑब्जेक्ट एट इंफिनिटी। तो इफ द ऑब्जेक्ट इज एट इंफिनिटी, और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को नोट करते हैं यू से, इफ द ऑब्जेक्ट इज एट इंफिनिटी, कहां बना था इमेज? फोकस पे। इमेज इज फाउंड एट फोकस, मतलब ऑब्जेक्ट डिस्टेंस इंफिनिटी, इमेज डिस्टेंस फोकल लेंथ, क्योंकि ये लेंथ, ये डिस्टेंस को क्या बोलते हो? फोकल लेंथ। ओके, यस, साइन कन्वेंशन हम एग्जाम्पल सॉल्व करते वक्त यूज करेंगे, साइन कन्वेंशन, पॉजिटिव एफ या नेगेटिव एफ, दैट वी विल बी यूजिंग ओनली व्हेन सॉल्विंग न्यूमेरिकल्स। अभी यहां पे मत लिखना वी इक्वल टू माइनस एफ, क्योंकि हम आगे जाके लिखने ही वाले हैं रियल है कि वर्चुअल है। रियल है तो अपने आप बाद में माइनस हो जाएगा, वर्चुअल तो वो प्लस हो जाएगा, तो डोंट राइट इन द टेबल, वी विल डू इट लेटर व्हाइल सॉल्विंग न्यूमेरिकल। और अब यू सी, जब ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे था, राइट, इमेज फोकल पॉइंट पे बना, दैट इज व्हाई आई वाज यूजिंग दिस वर्ड फोकल पॉइंट। तो ऑब्जेक्ट कितना भी बड़ा हो, इमेज इज इन द फॉर्म ऑफ पॉइंट, राइट। तो पॉइंट इमेज है, इसको बोलते हैं पॉइंट डिमिनिश्ड, पीडी, पॉइंट डिमिनिश्ड। इमेज कितना भी बड़ा हो, सॉरी, ऑब्जेक्ट कितना भी बड़ा हो, इमेज इज इन द फॉर्म ऑफ पॉइंट। मतलब मैग्निफिकेशन, अभी ये इंट्रोड्यूस कर देते हैं मैग्निफिकेशन। मैग्निफिकेशन By definition, magnification is a parameter. देखो problem क्या है, you have to first understand the problem, then you come up with some new physical parameter. Thing is कि इतने सारे cases है कि आपके पास एक object है, image एक point में बन सकता है, image equal size का बन सकता है, image बहुत बड़ा बन सकता है, तो हम बार बार ऐसे लिखते नहीं बैठेंगे कि इतना साइज था ऑब्जेक्ट का, इमेज एक पॉइंट बना, या फिर ऑब्जेक्ट साइज और इमेज साइज सेम है, तो हम एक फिजिकल पैरामीटर डिफाइन कर लेते हैं जिसको हम बोलते हैं इमेज साइज अपॉन ऑब्जेक्ट साइज। याद रखना, इमेज साइज अपॉन ऑब्जेक्ट साइज है, उल्टा नहीं है, इट इज इमेज साइज अपॉन ऑब्जेक्ट साइज। तो इसको हम बोल देते हैं मैग्निफिकेशन स्मॉल एम। नाउ यू सी, सी व्हाट हैपेंस इज, अगर इमेज साइज और ऑब्जेक्ट साइज सेम हुआ, जैसे प्लेन मिरर का केस था, तो ये क्या आएगा? वन, क्योंकि इमेज साइज अपॉन ऑब्जेक्ट साइज इज वन, तो मैग्निफिकेशन इक्वल टू वन, तो एम इक्वल टू वन का मतलब क्या होगा? सेम साइज। अगर इमेज साइज ये ऑब्जेक्ट साइज से बड़ा हुआ, टेक इट दिस वे, और इसको डिनोट करते हैं हम कैपिटल आई से और इसको कैपिटल ओ से। अगर इमेज का साइज ऑब्जेक्ट के साइज से बड़ा हुआ, आई ग्रेटर देन ओ, तो आई बाय ओ इज ग्रेटर देन वन, मतलब मैग्निफिकेशन इज ग्रेटर देन वन, राइट। अगर उल्टा हुआ, इफ आई इमेज साइज इज स्मॉलर देन ऑब्जेक्ट साइज, तो इमेज अपॉन ऑब्जेक्ट साइज इज लेस देन वन, तो मैग्निफिकेशन लेस देन वन। तो मैग्निफिकेशन इक्वल टू वन का मतलब होता है सेम साइज। हियर इट मींस इमेज साइज इज ग्रेटर देन ऑब्जेक्ट साइज, मतलब इसको बोलते हैं मैग्निफाइड, इसको मैग्निफाइड बोलते हैं व्हेन इमेज साइज इज ग्रेटर देन ऑब्जेक्ट साइज, और इसको बोलते हैं डिमिनिश्ड, राइट। सो इट इज कॉल्ड एज डिमिनिश्ड, इफ इमेज साइज इज स्मॉलर देन ऑब्जेक्ट साइज, इट इज कॉल्ड एज डिमिनिश्ड। गुड, इतना अगर आपको पता है, देन एज आई टोल्ड यू पॉइंट डिमिनिश्ड, मतलब एम तो लेस देन वन है ही, लेकिन पॉइंट डिमिनिश मतलब इमेज इज डायरेक्टली इन द फॉर्म ऑफ पॉइंट, इसलिए हमने क्या लिखा, एम वेरी वेरी लेस देन वन, तो पॉइंट डिमिनिश्ड। और यू शुड नो, कॉनकेव मिरर में ऑब्जेक्ट जब इंफिनिटी पे था, तो रेज आफ्टर रिफ्लेक्शन दे आर ऑल्सो ऑन द सेम साइड, तो ये पॉइंट डिमिनिश्ड इमेज जो होगा, ये होगा रियल, राइट, क्योंकि इमेज सेम साइड पे बना तो रियल। और यहाँ पे हमेशा बनता है इनवर्टेड, इनवर्टेड इमेज, मतलब अगर आप, इन शॉर्ट जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल, अगर आपका ऑब्जेक्ट ऐसा है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है,
तो इमेज जो बनेगा ये उसका उल्टा बनेगा, इट इज ऑलवेज बिलो प्रिंसिपल एक्सिस, इनवर्टेड इमेज. देन देन नंबर टू, अब रिमेंबर वन थिंग, दिस इज द ट्रिक. जैसे जैसे ऑब्जेक्ट मिरर के पास में आएगा, इमेज मिरर से दूर जाएगा. तो पहले कहां रखा था आपने, इंफिनिटी पे. अब कहां रख सकते हो, सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे नहीं, उसके पीछे, बियॉन्ड, बियॉन्ड सी. लेकिन हम नॉर्मली ऐसा बियॉन्ड सी नहीं लिखते. ये डिस्टेंस कितना है, आर. हम बोलते हैं यू इज ग्रेटर देन आर, यू इज ग्रेटर देन आर. अदरवाइज देयर इज वन मोर थिंग, आपको पता होना चाहिए ये जो दोनों मिरर्स है, इन दोनों मिरर के लिए फोकल लेंथ एफ इज आर बाय टू. तो फोकल लेंथ टर्न्स आउट टू बी रेडियस बाय टू. तो रेडियस इक्वल टू टू टाइम्स ऑफ फोकल लेंथ. तो नॉर्मली लिखते वक्त, नाउ सम बुक्स विल टेल यू यू ग्रेटर देन आर या फिर यू ग्रेटर देन टू एफ, इज द सेम थिंग. ओके, अब ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे था, इमेज फोकल पॉइंट पे था, फोकस पे था. ऑब्जेक्ट अब इंफिनिटी से पास आ गया लेकिन सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे है, बियॉन्ड सी है, राइट. तो इमेज जो है वो फोकस से यहां शिफ्ट हो रहा है, मतलब इट इज बिटवीन सी एंड एफ, बिटवीन सी एंड एफ. ओके, तो लिखने के लिए आप ऐसा इसको लिख सकते हो, बिटवीन सी एंड एफ, या फिर आप लिख सकते हो इमेज डिस्टेंस इट इज ग्रेटर देन एफ, क्योंकि ये एफ के बाद बना, ग्रेटर देन एफ, राइट, एंड इज ऑल्सो लेस देन टू एफ, राइट. इसका मतलब इसको कंबाइन करके लिखोगे तो वॉट यू विल राइट डाउन इज, याद रखना दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. तो जब लिखना है टेबल के अंदर तो आप बोलते हो वी इज ग्रेटर देन एफ एंड लेस देन टू, मतलब इट इज बिटवीन फोकस एंड सेंटर. दिस इज द वे दे राइट डाउन थिंग्स. अभी आपको वर्ड्स में लिखना है तो लिख सकते हो बिटवीन पोल एंड फोकस, लेकिन अगर आप ऐसा लिखोगे बिटवीन पोल एंड फोकस तो न्यूमेरिकल सॉल्व करते वक्त यू मे वेस्ट योर टाइम, बिकॉज अगर ये शॉर्टकट्स पता है तो एज आई एम टेलिंग यू सम क्वेश्चंस आर देयर, क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते ही सॉल्व हो गया, क्योंकि चार में से एक ही ऑप्शन होता है जो पॉसिबल है. अगेन सेम थिंग, अब ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे था तो इमेज था पीडी, पॉइंट डिमिनिश. जब ऑब्जेक्ट बियॉन्ड सेंटर है तो होता क्या है, इमेज थोड़ा सा बड़ा बनता है, किससे, पॉइंट से. इट इज नॉट ग्रेटर देन ऑब्जेक्ट साइज बट इट इज ग्रेटर देन पॉइंट साइज. तो इसको आप बोलते हो एम इज लेस देन वन, मतलब डिमिनिश्ड, दिस इज डिमिनिश, दिस इज नॉट पॉइंट डिमिनिश्ड, इट इज डिमिनिश्ड. और यहां पे भी रियल और ये भी इनवर्टेड. केस नंबर थ्री, अब आप बियॉन्ड सेंटर से इसको ले आए सेंटर पे, तो ऑब्जेक्ट इज नाउ एट 2f, मतलब u इक्वल टू 2f. तो जब ऑब्जेक्ट सेंटर पे होगा तब इमेज भी सेंटर पे ही होगा. सो दिस इज द पॉइंट वेयर दे मीट बेसिकली, मतलब दिस इज द ओनली पॉइंट व्हेन ऑब्जेक्ट डिस्टेंस इज इक्वल टू इमेज डिस्टेंस. तो और इस केस में दिस इज द ओनली पॉइंट where image size equal to object size, मतलब magnification equal to 1. So now you are keeping it somewhere over here. So u equal to 2f, या फिर u equal to r, okay? और v is also equal to 2f. M is equal to 1, real and inverted. Correct? अब आप object को center से और आगे ले गए, तो image पीछे गया. रिमेंबर दिस थिंग, जैसे जैसे ऑब्जेक्ट मिरर के पास में आएगा वैसे वैसे इमेज दूर जाएगा. अब ये सी से आगे आया, कौन, ऑब्जेक्ट. तो ज्यादा सोचना नहीं है, इसकी टोपी उसके सर, इसको यहां पे रखो और इसको यहां पे कर दो. सिर्फ चेंज ये आएगा कि ये यू की जगह पे यहां लिखोगे वी और यहां पे वी की जगह पे लिखोगे. दिस इज व्हाट हैपेंस. ऑब्जेक्ट इज बिटवीन फोकस एंड रेडियस, मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर, एंड इमेज इज बियॉन्ड सी, मतलब इट इज एट अ डिस्टेंस ग्रेटर देन आर, मतलब ग्रेटर देन 2f बेसिकली. ओके, तो दिस इज व्हाट यू कैन से, दिस इज व्हाट यू कैन डू.
तो यू विल जस्ट हैव टू राइट दिस डाउन, इतना ही है. तो आर लिखो या टू एफ लिखो, एक ही बात है. बट देन दिस इज द फर्स्ट टाइम यू हैव मैग्निफाइड इमेज ग्रेटर देन वन. दिस इज द फर्स्ट टाइम ग्रेटर देन वन. इट इज स्टिल रियल, इट इज स्टिल इनवर्टेड. ओके, फर्स्ट टाइम. देन अब इसके आगे जब आप जाओगे तो जस्ट अ मिनट, गिव मी अ मिनट. तो वी विल गो नाउ एट फोकस. हमने ऑब्जेक्ट को इंफिनिटी पे रख के देख लिया, इमेज कहाँ है पता है. फिर हमने बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर रखा, इमेज कहाँ है ये भी पता है. फिर हमने एट सेंटर रखा, इमेज सेंटर पे है. उसके बाद हमने बिटवीन सी एंड एफ रखा, मतलब बिटवीन सेंटर एंड फोकस, एंड इमेज गोज बियॉन्ड सी. अब ऑब्जेक्ट को रख दो राइट हियर एट फोकस. तो वापस से इसके टोपी उसके साथ, सेम थिंग. नाउ यू आर कीपिंग ऑब्जेक्ट एट इंफिनिटी, सॉरी एट फोकस. इमेज इज एट इंफिनिटी, इट इज एम वेरी वेरी ग्रेटर देन वन, हाईली मैग्निफाइड, राइट. इट इज हाईली मैग्निफाइड इमेज, दिस इज स्टिल रियल, दिस इज स्टिल इनवर्टेड. ये चीज याद रखना, ऑलवेज याद रखना. इफ द ऑब्जेक्ट इज एट फोकस, इमेज इज हाईली हाईली मैग्निफाइड. मतलब टेलीस्कोप और माइक्रोस्कोप का जब केस आएगा तो समझेगा कि अगर हमको मैग्निफिकेशन मतलब इमेज का साइज बहुत बड़ा करना है तो ऑब्जेक्ट कहाँ पे होना चाहिए, ऑब्जेक्ट कहाँ होना चाहिए, फोकस पे होना चाहिए. तो दैट वी विल बी यूजिंग इट लेटर, बट वो लेंस का केस है. थ्योरी मोर ऑर लेस इज द सेम. अब एक आखिरी पोजिशन रह गया, यू कैन कीप द ऑब्जेक्ट बिटवीन फोकस एंड होल. तो यू कैन कीप इट एज इट एट अ डिस्टेंस लेस देन फोकल लेंथ. अब इस केस में द ऑब्जेक्ट इज एट अ डिस्टेंस लेस देन फोकस, इमेज इज इनसाइड द मिरर, राइट. ये पहला ऐसा केस है जहां पे इमेज आपको मिलेगा वर्चुअल इनेक्ट, और ये इकलौता ऐसा केस है. यू नीड टू लुक एट द वर्ड्स. ये पहला ऐसा केस है जहां पे आपको मिलता है वर्चुअल एंड इरेक्ट, और ये इकलौता ऐसा केस है जिसमें वर्चुअल इमेज इज मैग्निफाइड, मतलब ऑब्जेक्ट साइज से इमेज साइज बड़ा है. इट इज द ओनली केस. कॉन्वेक्स मिरर में भी नहीं मिलता, वर्चुअल इमेज इज मैग्निफाइड ओनली इन दिस केस, करेक्ट. अब अगर आपको बता दिया दैट द इमेज इज वर्चुअल, ऑब्जेक्ट साइज पता है और इमेज साइज ऑब्जेक्ट साइज से बड़ा दिया है, तो कहां पे रखा होगा ऑब्जेक्ट को? फोकस और पोल के बीच में. मतलब आपको सिर्फ इतना देखना है, क्योंकि क्वेश्चन कैसे देते हैं, आपको बोलते हैं यू नो देयर आर टू टाइप्स ऑफ क्वेश्चन दे मे आस्क यू. एक तो पूछेंगे कौन से टाइप का मिरर, राइट, दिस इज व्हाट दे कैन आस्क यू, व्हिच टाइप ऑफ मिरर, और दे कैन आस्क यू व्हाट इज द ऑब्जेक्ट डिस्टेंस. सो इफ दे आस्क यू व्हाट इज द ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, देन दे विल से अ वर्चुअल मैग्निफाइड इमेज इज प्रोड्यूस्ड. वर्चुअल इमेज मैग्निफाइड एक ही केस में होती है, राइट. वर्चुअल मैग्निफाइड इमेज इज प्रोड्यूस्ड बाय अ मिरर. कौन से टाइप का मिरर हमको पता लग गया ना, कॉनके, क्योंकि वर्चुअल और मैग्निफाइड कॉनके में ही होता है. बाय अ मिरर ऑफ फोकल लेंथ 10 सेंटीमीटर, राइट. व्हाट इज द ऑब्जेक्ट डिस्टेंस? लेस देन 10 सेंटीमीटर, क्योंकि फोकल लेंथ कितना है 10 सेंटीमीटर. और ऑब्जेक्ट का वर्चुअल मैग्निफाइड इमेज कब बनता है? कब बनता है? ओनली व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट अ डिस्टेंस लेस देन फोकल लेंथ, राइट, तभी बनेगा. तो अगर ऑप्शन में दिया है आपको 8 सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर, 16 सेंटीमीटर, 20 सेंटीमीटर, व्हाई डू यू वांट टू सॉल्व दिस? तो डायरेक्टली ओनली विद द अंडरस्टैंडिंग ऑफ कॉन्सेप्ट सॉल्व करना है तो 5-6 स्टेप में हो भी जाएगा वो, बट यू हैव टू जस्ट रिमेंबर. ओके, देन कहां बना? आई डोंट केयर, it is inside mirror, I don't care कहाँ बना, it is inside mirror, right. So these are the all cases of concave,
क्यों? क्योंकि अभी आप मिरर के अंदर जाके तो नहीं रख सकते ऑब्जेक्ट को. यू कैनॉट गो इनसाइड एंड कीप ऑब्जेक्ट इनसाइड द मिरर. गुड, तो अब क्या बचा? अब आपके पास बचा केस ऑफ कॉन्वेक्स. तो कॉन्वेक्स का केस सबसे सिंपल होता है, एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली सिंपल, क्योंकि इसमें दो ही केसेस है. Why two? Because as I told you, you cannot go inside and keep an object. तो जब आप कॉन्वेक्स मिरर की बात करोगे तो कॉन्वेक्स मिरर में कहां रखोगे ऑब्जेक्ट को? या तो इंफिनिटी पे रखोगे या फिर एनीवेयर बिटवीन इंफिनिटी एंड पोल, क्योंकि फोकस भी उस तरफ है, सेंटर भी उस तरफ है. तो ये एट रेडियस है क्या, एट सेंटर है क्या, बियॉन्ड बियॉन्ड एफ एंड सी है क्या, बिटवीन पी एंड एफ है क्या? देर आर नो पॉसिबिलिटीज, क्योंकि यहाँ पे सेंटर ऑफ कर्वेचर, फोकस, ये सारे मिरर के अंदर है. तो मिरर के अंदर तो जाके रख नहीं सकते, तो कहाँ रखोगे? या तो इन्फिनिटी पे रखोगे या फिर बिटवीन पोल एंड फोकस. तो देर आर ओनली टू केसेस हियर. तो ऑब्जेक्ट इज एट इन्फिनिटी और इट इज एनीवेयर बिटवीन पोल एंड फोकस. सो एनीवेयर anywhere at finite distance between pole and infinity. नहीं, focus जानबूझ के बोला, मैंने देख रहा था. Pole and infinity. Anywhere between pole and infinity. Good. Look, या तो infinity पे या तो pole और infinity के बीच में. और यहाँ पे आपको चिंता करनी है नहीं, यहाँ पे हमेशा बनता है virtual erect. Virtual and erect. Right. Okay, because here you will never get a case of inverted. It is always virtual and erect. और यहाँ पे भी magnification is always less than one. मैंने इसलिए बताया ना, ये इकलौता केस है. This is the only one in which virtual image is magnified. Even in case of convex mirror, virtual image is diminished. राइट, सिर्फ यहाँ पे है ये पीडी पॉइंट डिमिनिश्ड, मतलब इमेज इज फॉर्म्ड एट फोकल पॉइंट, और यहाँ पे इमेज इज फॉर्म्ड बिटवीन पोल एंड फोकस. तो इट इज बिटवीन पोल एंड फोकस नॉर्मली, बिटवीन पोल एंड फोकस. मतलब डायग्राम में देखोगे तो अगर मैंने यहाँ पे रखा है ऑब्जेक्ट को बिटवीन पोल एंड इंफिनिटी, तो इमेज बनेगा ऐसा बिटवीन पोल एंड focused and magnified. No, it will be diminished. So it will be diminished. Good. So this is what you will have. This is what you will get. That's it. Clear? Yeah, that's clear. So ab if you analyze this table properly, humne is pure table mein kahin pe bhi sign conventions ki baat nahi ki. हमने बोला ऑब्जेक्ट यहाँ पे होगा, मतलब कॉन्केव मिरर में इंफिनिटी पे होगा, तो इमेज बनेगा फोकस पे, इमेज होगा पॉइंट डिमिनिश्ड, उसका नेचर होगा रियल इन्वर्टेड. इफ द ऑब्जेक्ट इज बियॉन्ड सी, मतलब यू ग्रेटर देन 2f या यू ग्रेटर देन r, देन इमेज इज फॉर्म बिटवीन पोल एंड फोकस. गलत बोल रहे हो, फोकस एंड सेंटर. Object coming towards mirror, image going away from mirror. Object infinity पे था, image focus पे था. Object को आप पास में लाए, image दूर जाएगा, तो pole की तरफ नहीं जाएगा, वो center की तरफ जाएगा. तो कहाँ बनेगा? Between focus and center. मतलब image distance will be greater than f but less than 2f. Right? Image का nature real, inverted and diminished. Then when the object is at center, image is at center, m equal to 1, same size, correct, real and inverted. Then object is between focus and center, image is beyond the center, real and inverted, but now it is magnified, m greater than 1. Then when the object is at focus, image is at infinity, highly magnified, m very very greater than 1, correct, real and inverted. As soon as you keep object between pole and focus, image becomes virtual,
and erect and magnified. Only case where virtual image is magnified. That's it. So the convex case mein, you have two possibilities. Either keep the object at infinity, then the image is formed at focus. Image is point diminished. It is virtual and erect. Then you can keep it between pole and infinity. Anywhere between pole and infinity, the image will always be formed between pole and focus. M less than 1, not point diminished but diminished, and virtual and erect. So this is what you will get. Ab hum ek table banayenge of sign conventions. So table of sign conventions. Ab table of sign convention banana hai. क्योंकि जब अल्टीमेटली तो हमको न्यूमेरिकल सॉल्व करने हैं, और जब न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे तो एक मिरर फॉर्मूला, मिरर इक्वेशन भी बोलते हैं कभी कभी, दैट फॉर्मूला इज, सो यू विल कम अक्रॉस अ फॉर्मूला विच इज कॉल्ड एज मिरर फॉर्मूला, दैट इज 1/f = 1/v + 1/u. अब ऐसा है कि तीन यहां पे पैरामीटर है, तीन में से दो दिए होंगे, तीसरा फाइंड करना है, राइट? दो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली दिए होंगे, जैसे कि आपको बोला है व्हाट इज द इमेज डिस्टेंस इफ द ऑब्जेक्ट इज केप्ट एट 20 सेंटीमीटर फॉर अ मिरर ऑफ रेडियस ऑफ कर्वेचर 20 सेंटीमीटर. यू दे दिया, राइट? एफ दिया नहीं, लेकिन आर दिया है, तो एफ इज R/2, तो वो फाइंड कर लोगे. और आपको चाहिए कि अल्टीमेटली वी, रूल नंबर वन, और जो मैं बता रहा हूं वैसा ही फॉलो करना है, अदरवाइज गड़बड़ हो जाएगी. रूल नंबर वन, जो पैरामीटर फाइंड करना है, यहां पे वी फाइंड करना था, तो उसको एक साइड पे रख दो, एंड देन डू नॉट डिस्टर्ब. जो फाइंड करना है फर्स्ट कीप इट ऑन द लेफ्ट साइड एंड डू नॉट डिस्टर्ब. उसके बाद कुछ मत करना उसके साथ, वो आंसर आएगा अपने आप को, पता लग जाएगा आपको कि ये माइनस आ रहा है कि ये प्लस आ रहा है. अगर माइनस आया तो रियल इमेज, प्लस आया तो वर्चुअल इमेज. तो इन शॉर्ट व्हाट आई एम सेइंग इज, जो पैरामीटर फाइंड करना होता है उसके लिए साइन कन्वेंशन यूज नहीं होते. अगर आपको इमेज डिस्टेंस फाइंड करना है तो इमेज डिस्टेंस के लिए साइन कन्वेंशन यूज नहीं करने पड़ते हैं, क्योंकि वो तो फाइंड करना है. फाइंड करने के बाद समझ में आएगा ना कि पॉजिटिव है कि नेगेटिव है. पहले से कैसे अज्यूम कर सकते हो कि इमेज राइट पे ही बनेगा, इमेज लेफ्ट पे ही बनेगा? अगर अज्यूम कर लिया तो आंसर गलत आएगा, बिकॉज यू कैन नॉट अज्यूम रैंडमली. हाँ चलो लेट अस अज्यूम कि इमेज इज फॉर्मड ऑन द लेफ्ट, तो माइनस ले लिया, गए आराम से, राइट? तो रूल नंबर वन, यू डोंट हैव टू यूज साइन कन्वेंशन फॉर द पैरामीटर दैट यू वॉन्ट टू फाइंड आउट. तो अगर आपको फोकल लेंथ भी फाइंड करना है तो फोकल लेंथ छोड़ के बाकी सबके लिए साइन कन्वेंशन यूज होगा, राइट? अब जो हम टेबल बना रहे हैं, दैट टेबल इज अ जनरल टेबल, इट हैज नथिंग टू डू विद दैट फॉर्मूला. मैं वापस बता रहा हूं, हम जो साइन कन्वेंशन का टेबल बना रहे हैं, यहां पे हम जनरल साइन कन्वेंशन देख रहे हैं कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस नेगेटिव. अब मान लो ये आपको फॉर्मूला पता है, आपको बोला है फोकल लेंथ फाइंड करो, तो किसका कन्वेंशन यूज नहीं करोगे? फोकल लेंथ का. लेकिन यू और वी का करना पड़ेगा. हाँ, तो हम यू और वी का यहां से साइन उठाएंगे और वहां पे डालेंगे. उल्टा अगर आपको वी फाइंड करना है तो किसका कन्वेंशन यूज नहीं करेंगे? वी का. लेकिन एफ और यू का लगेगा, तो ये टेबल से यूज इट इन दिस फॉर्मूला. तो आपको जब टेबल्स बनाने होते हैं ना, तो फर्स्ट थिंग दैट यू नीड टू हैव अ क्लियर पिक्चर इन योर माइंड कि क्या हो रहा है. दो टाइप के मिरर थे. कौन से दो टाइप के? कॉनकेव एंड कॉनवेक्स. कॉनकेव मिरर, इफ यू लुक, कॉनकेव मिरर के केस में रियल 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 एंड वर्चुअल, मतलब यहाँ पे दो टाइप के इमेजेस बनते हैं, रियल एंड वर्चुअल. तो फर्स्ट ऑफ ऑल व्हेन मेकिंग अ टेबल फॉर दिस यू नीड टू हैव टू कॉलम्स इन केस ऑफ कॉनकेव मिरर, बिकॉज कॉनकेव मिरर के केस में यू हैव टू पॉसिबिलिटीज, यू विल हैव ईदर रियल इमेज और यू विल हैव वर्चुअल इमेज. एंड इन कॉनवेक्स दैट इज वन पॉसिबिलिटी, सो नो इश्यूज एट ऑल हियर.
ऐसा है, राइट। अब व्हेन मेकिंग दिस टेबल रियल इमेज कॉनकेव के केस में कब बना, फर्स्ट ऑफ ऑल एक एक पैरामीटर उठाओ। लेट अस टॉक अबाउट ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। ऑब्जेक्ट आप हमेशा कहां रखते हो, हाँ तो ये हमेशा नेगेटिव होगा, इट इज गोइंग टू बी ऑलवेज नेगेटिव बिकॉज ऑब्जेक्ट इज ऑलवेज टू द लेफ्ट। रियल इमेज कहां बनता है, ऑन द साइड ऑफ ऑब्जेक्ट, तो रियल इमेज के केस में वी क्या होगा, नेगेटिव होगा, राइट। कौन सा मिरर है, कॉनकेव, कॉनकेव का फोकल लेंथ कहां होता है, लेफ्ट में, तो ये क्या होगा, नेगेटिव होगा। रेडियस ऑफ कर्वेचर कहां होता है, लेफ्ट में, तो रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होगा, नेगेटिव होगा। वेरी गुड। अब अभी और भी है तो जस्ट अ मिनट। अब डिड वी नॉट जस्ट टॉक अबाउट मैग्निफिकेशन विच इज इमेज साइज अपॉन ऑब्जेक्ट साइज। इमेज साइज वो चाहे छोटा हो बड़ा हो, आई डोंट केयर, बट इमेज इज ऑलवेज इनवर्टेड। रियल इमेज इज इनवर्टेड, डिड यू चेक दिस, रियल इनवर्टेड, रियल इनवर्टेड, रियल इनवर्टेड, रियल इनवर्टेड, रियल इनवर्टेड। तो इनवर्टेड मतलब बिलो प्रिंसिपल एक्सेस। तो एक काम करेंगे, मैग्निफिकेशन से पहले हम देख लेंगे इमेज साइज का कन्वेंशन नेगेटिव, क्योंकि रियल इमेज इज ऑलवेज इनवर्टेड मतलब वो हमेशा प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बनता है। गुड। ऑब्जेक्ट तो हमने रखा, हम नीचे क्यों रखेंगे उसको, हम कहां रखेंगे, प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर, तो वो क्या आया, पॉजिटिव। देन लेट अस टॉक अबाउट मैग्निफिकेशन। मैग्निफिकेशन इज आई बाय ओ, नेगेटिव बाय पॉजिटिव इज नेगेटिव, तो मैग्निफिकेशन इज नेगेटिव, राइट। तो दिस इज व्हाट यू विल गेट। अब और क्या रह गया, आई थिंक नथिंग इज लेफ्ट, यू वी एफ आर आई ओ एम, डन, ठीक है, इतना ही है और तो कुछ होगा नहीं, दैट्स व्हाट यू विल गेट। अब वर्चुअल, अभी वर्चुअल वर्चुअल ऑब्जेक्ट तो हम लेफ्ट में रखेंगे, वर्चुअल में इमेज बनता है टू द अपोजिट साइड मतलब टू द राइट ऑफ द पोल, मतलब वी विल बी, लेकिन मिरर तो कॉनकेव ही है तो फोकल लेंथ तो नेगेटिव ही रहेगा क्योंकि फोकल पॉइंट तो लेफ्ट में ही है, रेडियस ऑफ कर्वेचर भी नेगेटिव ही रहेगा, इमेज स्लिप इरेक्ट, ये दिस वन इरेक्ट, तो मैग्निफाइड इमेज इन केस ऑफ कॉनकेव मिरर, कॉनकेव मिरर यू हैव, ये जब वर्चुअल इमेज बनेगा इट इज इरेक्ट मतलब अबव द प्रिंसिपल एक्सिस पॉजिटिव, और ऑब्जेक्ट तो हमने अबो ही रखा था तो मैग्निफिकेशन विल बी पॉजिटिव। अब रिलेटेड टू मैग्निफिकेशन यू हैव टू इंफॉर्मेशन, इफ एम लेस देन वन इट करस्पॉन्ड्स टू डिमिनिश्ड इमेज, करेक्ट। इफ एम इज लेस देन वन एंड हैव अ नेगेटिव साइन, एम की वैल्यू लेस देन वन है और नेगेटिव साइन के साथ है तो रियल इमेज, रियल एंड डिमिनिश्ड, नो नो रियल एंड डिमिनिश्ड। If m is equal to 1, same size but m is minus 1, same size and inverted. If m is greater than 1, magnified. But if m is greater than 1 with a negative sign, wait, look, listen carefully. आपके पास m के दो information, एक m की value, एक m की sign. m की value बताती है कि इमेज साइज का कंपैरिजन क्या है ऑब्जेक्ट साइज के साथ, व्हाट इज द साइज ऑफ इमेज विथ रिस्पेक्ट टू ऑब्जेक्ट। इफ इमेज साइज इज इक्वल टू ऑब्जेक्ट साइज, एम इज इक्वल टू 1। इफ इमेज साइज इज ग्रेटर देन ऑब्जेक्ट साइज, एम ग्रेटर देन 1। इफ इमेज साइज इज लेस देन ऑब्जेक्ट साइज, एम लेस देन 1। तो एम की वैल्यू आपको बताएगी साइज क्या है, किसका, इमेज का, और आपको उस नंबर की साइन बताएगी कि इमेज रियल है या फिर वर्चुअल है मतलब इन्वर्टेड है या फिर इरेक्ट है। अगर m की वैल्यू आ गई लेट अस से 0.5 विद अ नेगेटिव साइन, -0.5, व्हाट डू यू अंडरस्टैंड, 0.5 मतलब डिमिनिश्ड, m लेस देन 1, माइनस साइन रियल इमेज क्योंकि नेगेटिव इज ओनली इन केस ऑफ रियल। अगर m की वैल्यू आ गई 0.5 विद अ प्लस साइन,
वर्चुअल राइट, पर हो ही नहीं सकता, प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल फॉर अ कॉन्केव मिरर, क्योंकि कॉन्केव मिरर में वर्चुअल इमेज इज ऑलवेज मैग्नीफाइड, तो एम शुड बी ग्रेटर देन वन. हाँ, तो दिस इज वॉट आई वॉन्ट यू टू अंडरस्टैंड कि ऐसा नहीं हो सकता. इफ यू आर डूइंग दिस यू आर चेंजिंग लॉज ऑफ फिजिक्स, यू कैन नॉट डू दैट. ओके, तो गुड, एटलीस्ट यू नाउ नो, क्योंकि ऐसा भी तो पूछ सकते हैं ना, विच ऑफ द फॉलोइंग केसेस इज नॉट पॉसिबल, पूछ सकते हैं, दैट इज नॉट पॉसिबल. गुड, एम ग्रेटर देन वन विद अ पॉजिटिव साइन इज नॉट पॉसिबल, मतलब वर्चुअल इमेज ग्रेटर देन वन पॉसिबल है क्या? है. लेस देन वन पॉसिबल है क्या? नहीं. वेरी गुड, गुड, सो यू आर पेइंग अटेंशन, वेरी गुड. कॉन्वेक्स सबसे इजी, क्यों इजी? ऐसे देखो, यू को छोड़ के, यू को छोड़ के कुछ भी नेगेटिव नहीं होता है, नहीं होता है. ऑब्जेक्ट सिर्फ लेफ्ट साइड पे है, इमेज कहां बना? वर्चुअल. कहां बना? राइट साइड पे. फोकल पॉइंट कहां था? राइट साइड पे. रेडियस ऑफ कर्वेचर कहां था? राइट साइड पे. इमेज इरेक्ट बना तो फ्रिंज लेंसेस के ऊपर बना तो पॉजिटिव. ऑब्जेक्ट तो हमने रखा था तो पॉजिटिव. आई पॉजिटिव, ओ पॉजिटिव, तो एम भी पॉजिटिव. सबसे इजी, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को छोड़ के कुछ भी नेगेटिव नहीं होता है यहाँ पे, राइट? सो दैट इज व्हाई इट इज अ, आई मीन यू कैन से गिफ्ट इफ यू हैव क्वेश्चन ऑन कॉन्वेक्स मिरर. अगर एग्जाम में कॉन्वेक्स मिरर पे क्वेश्चन आ गया तो इट इज अ गिफ्ट, इट इज फॉर मी इट इज बोनस, राइट? क्योंकि हमको पता है यू छोड़ के कुछ भी नेगेटिव नहीं है. क्यों? यू कैन अंडरस्टैंड इमिडिएटली. फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको बोला होगा ये इंफॉर्मेशन है, फाइंड आउट इमेज डिस्टेंस, राइट? और गलती से आपका वी का वैल्यू नेगेटिव आ रहा है, राइट? मतलब समझ जाओ कुछ तो गड़बड़ कर दिया, क्योंकि वी तो नेगेटिव हो ही नहीं सकता. अगर एफ पूछा है और एफ नेगेटिव आ रहा है तो गड़बड़ है. यू को छोड़ के कुछ भी नेगेटिव नहीं होगा, एज सिंपल एज दैट. गुड. और एडिशनली कॉन्वेक्स मिरर के केस में मैग्निफाइड कभी बनता ही नहीं है, राइट? तो m की वैल्यू इक्वल टू या ग्रेटर देन वन हो ही नहीं सकती, इट हैज टू बी लेस देन वन ओनली. सो दिस इज व्हाट आई वांट यू टू अंडरस्टैंड. सिर्फ पढ़ के नहीं होता है, यू हैव टू अंडरस्टैंड एग्जैक्टली व्हाट इज हैपनिंग. इतना पता है तो फिर रे ऑप्टिक्स के क्वेश्चन रिलेटेड टू प्लेन मिरर, स्पेरिकल मिरर, यू विल बी एबल टू सॉल्व. तो बिफोर यू अटेंड नेक्स्ट सेशन, आई वॉन्ट यू टू रिवाइज ऑल दिस, right? Because in the next session I will directly start with a new topic, and that is okay, ek last cheez reh gayi, then we will go ahead. Okay, this is something is there, Newton's formula, so we will do that in the next session only. Okay, that's it for today.